मैं मेरा दिल वाले गुब्बारे को फोड़ के देखता हूँ, मुझे क्या मिलता है। अरे वाह, इसमें से तो जेसीबी कार निकला। अब मैं मेरा दिल वाले गुब्बारे को फोड़ के देखती हूँ, मुझे क्या मिलती है। अरे वाह, मुझे तो एक पेंसिल कार मिला। चलो मैं भी घूमने चलती हूँ। अब मैं भी मेरा दिल वाले गुब्बारे को फोड़ता हूँ, मुझे एक ऐसा चीज निकलेगा ना जिसको देख के सबका होश उड़ जाएगा। लेकिन उससे पहले दोस्तों, तुम लोग वीडियो के एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। हाय रे देबा, मुझे तो एक खिलौना कार